हर शंकर और हरि भगवान विष्णु। क्षेत्र में गंगा, पैर के अंगूठे में गंगा। एक गंगा सिर पे है और एक गंगा पैर के नीचे है। एक ही तन है, एक ही तन है, एक ही तन में दोनों के पाई गंगा। सही बात तो ये है, सही काम से करे पाप का बटा है। सही काम से करे पाप का बटा है। सही काम करे पाप का बटा है। सही और बट्टा, बट्टा लगे हुए हैं। सही काम से करे पाप का बट्टा है। तो गंगा के चरणों में, तो गंगा के चरणों में पाप सब घटा है। गंगा के चरणों में पाप सब सही बट्टा। जय जय। सही बट्टे गंगा जी बटी हुई है। इसमें बट्टेबाजी अलग है, सट्टेबाजी अलग होती है। ये बट्टेबाजी है। ऊपर गंगा शिव की जटा में, हर की जटा में और हर के पैरों में गंगा, और ये गंगा चरणों में पाप सब घटा है। जो भी गंगा में नहाता है उसके पाप घट जाते हैं। जय हो। ये घटाया है। हाँ, ऊपर गंगा है नीचे गंगा, वो तो हो गया। गंगा बट्टे गंगा, शून्य बट्टा शून्य, जीरो बट्टा जीरो, एक बट्टा एक, तीन बट्टा तीन। ये जो बट्टे होते हैं सभापति महोदय ध्यान दें। बहुत अच्छी गाई है आपका, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद। बड़ी गहरी चीज लेकर के आए हो। लिखना और समझना बहुत कठिन हो गया, फिर भी हमारा प्रयास रहा है। गुणा भाग जोड़ तोड़ सब आपने लड़ाए हैं, तो हमने सही बट्टा सही दिया है। पे घुमा देती है। आपने बताया सती जी ने दक्ष के यज्ञ में शरीर जला दिया तो उस भस्म को मला, और फिर आप कह रहे हैं कि मैं ये भी नहीं मानूंगा। आप ही गा रहे हो और आप ही नहीं मानोगे। यही तो फिर बताया मरघट में लिखा जाता है राम राम,
इसलिए शंकर भगवान शरीर पर भस्म लपेटते हैं। मरघट में राम राम लिखा जाता है, इसलिए शंकर भगवान मरघट की भस्म लपेटते हैं। चलो अच्छी बात है, आपको कहानी मिली होगी। अब ऐसे राम राम अगर पिटौरा के ऊपर लिख दिया जाए तो पिटौरा का कसकुंड भी लपेट लिया जाएगा। बिल्कुल। कहीं भी राम राम लिख दिया जाए तो वही चीज लपेट ली जाएगी। तो इसका मतलब गुरुजी आप ही कहा करते हो कि भाग हुए थे एक श्लोक के, तब बंटवारा करते करते केवल 2 ही अक्षर बचे थे, रा और माँ। वो शंकर जी ने हृदय में धारण कर लिए। जब शंकर जी ने हृदय में धारण कर लिए हैं तो उस भस्म का क्या मतलब है? सुनिए जवाब मैं आपको बता रहा हूं। वो जब भी याद आए अटकेगी ना। अब देख पति का शंकर भगवान की तपस्या की भस्मासुर ने, और भस्मासुर ने ये वरदान प्राप्त कर लिया था, भस्मासुर जिसके सर पर हाथ रख देगा वही भस्म हो जाएगा। तो भस्मासुर के हाथ से ही शंकर पहले ही भस्म बन चुके थे। ये सामान्य अशोक जी की ओर से जमलापुर में रहने वाले 50 रुपए का हार्दिक अभिनंदन। शंकर भगवान भस्म बनने से डर गए और भस्म बन रहे हैं। भस्मासुर जब वरदान गुरु से पाकर के चेला पीछे पड़ा है, गुरु जी का चेला, तब विष्णु भगवान ने उस भस्मासुर से भगवान शंकर जी को बचाया। भस्मासुर और भस्म, और वो भस्मासुर भस्म दोनों चीजें एवं। सुनिए जवाब क्या दे रहा हूं, ये परमात्मा भाई की ओर से 10 रुपए। जवाब सुनिए, मरघट में भगवान शंकर जी क्यों रहते थे? मतलब ये नहीं था राम का नाम लिखा जाता है फिर उस पर मुर्दा जलाया जाता है, अग्नि जलाई जाती है, तो वहां पर तो राम का नाम भी जला दिया गया। बात ये नहीं है राजू भाई, ये गुरु तो ऐसे ही बैठे बैठे बड़ा लगा करते हैं। बढ़िया बात सुनना क्या है। रूठ कर चली गई गौरा,
भस्म इसलिए लगाते हैं कि हमारा शरीर नाशवान है और शरीर के अंदर जो आत्मा का अंश परमात्मा विराजमान है वो कभी भस्म नहीं होती। चाहे बिजली के खंभा से चिपक जाओ, चाहे अग्नि में कूद जाओ, चाहे समुद्र में डूब के मर जाओ, चाहे जहर खा लो, ये आत्मा कभी नहीं मरती। शरीर भगवान शंकर भस्म लगाने का अभिप्राय ये है कि ये शरीर नाशवान है, इसलिए राम नाम जप। और शमशान, सम का मतलब चाहे पैसे वाले घर का हो चाहे गरीब घर का हो, जो व्यक्ति मरघट में जाता है उसकी शमशान यानी सबकी शान बराबर होती है। मरघट कोई बड़ा छोटा नहीं होता। कह रहे हैं कि 5 अक्षर लिखे जाता है। ये पढ़ाई लिखाई का मामला है। तो जो राधे राधे के चादर में कोई लिखी है, जाको क्यों ना लपेट रहे गले में डाले पड़े। ये राधे राधे ये सीताराम लिखी है चादर में पे, तो जवाब भाई राज मस्ताना बात तो वाकई यही है। इसलिए शमशान का मतलब यही है कि वहां पर सबकी शान बराबर रखी जाती है। तब इंतजार की देखो ना, बहुत बड़ी इंतजार की भोले ना, चला समा बैठे, सब दुनिया ही भस्म जो करो में थमा बैठे, सब दुनिया ही भस्म, सब दुनिया ही भस्म इंतजार की भोलेनाथ, जला समा बैठे। ये तुम्हारे जवाब बड़े ही कठिन थे, लेकिन मैंने यथाशक्ति अनुसार प्रयास किया। अब हमारा जवाब लिखें और कक्षा 1 की बात आपसे मैं छेड़ूंगा। एक विद्यार्थी और टीचर से सवाल करता है। किसी ने कहा है राजू भाई, क्या अरे तेरा प्यार है कितना प्यारा, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तेरा प्यार है कितना प्यारा, कम लगता है जीवन सारा, तेरे मिलन की लगन में हमें आना पड़ेगा, दुनिया में आना पड़ेगा, दुनिया में अक्षर अक्षर से शब्द बना है, शब्द शब्द में शब्द जना है, शब्द में शब्द धरा है, शब्दों की वसुंधरा है, शब्दों की वसुंधरा है, शब्दों की वसुंधरा है।
ही वर्णा का वर्ण होता है, हाँ उसको वर्ण कहा है। अब सुनिए, स्वर व्यंजन का बाग घना है, शब्द बीज है, शब्द तना है, शब्द शब्द सुधरा है, शब्दों की वसुंधरा, शब्दों की वसुंधरा, बरसात तुम्हें जब करे, बरसात तुम्हें जब करे, वो शब्द घोर घननाद हो भैया, शब्द अब मैं उस शब्द की बात कर रहा हूँ। बादल गरजता है, शब्द होता है, लेकिन हमें पता नहीं उस गड़गड़ाहट में वो बादल कुछ कहता है, लेकिन हम उस भाषा को पढ़े ही नहीं, तो हमें नहीं मालूम ये कहता क्या है। और देवताओं की देववाणी हुआ करती थी, तब भी इसी प्रकार से हुआ करती थी, हाँ लेकिन उसको समझने वाला ही समझता है। पता नहीं वो घननाद कहता क्या है। जाने ज्ञानी क्या कहे, शब्द का संपाद हो गया, शब्द का संपाद हो गया, शब्द का शब्द शब्द में शब्द समा है, कीर्तन अक्षर का विपना है, शब्द शब्द अधरा है, शब्दों की वसुंधरा है, शब्दों की वसुंधरा, हाँ और सुधरा, अब है अधरा। अब लास्ट बात सुनिए, आ से लेकर ज्ञान तक, किसने वर्ण बनाए, शंकर जी के डमरू से 14 सूत्र उत्पन्न हुए, शंकर जी के डमरू से, वो भी संस्कृत के। 14 बार डमरू बजाने से 14 सूत्र पैदा हुए, और उनको संस्कृत की वर्णमाला कहा गया, 14 सूत्रों को। हाँ अब 14 सूत्रों से ही हमारी हिंदी वर्णमाला बनी है, जो आ से लेकर 6 चित्र जातक स्वर और व्यंजन, 14 सूत्रों का खंडन मंडन करने वाला वो कौन था। दूसरी बात, आ से लेकर क्षेत्र ज्ञातक स्वर और व्यंजन है कितने, इन्हीं में से मात्राएं बनाई गई हैं। छोटी ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, जैसे ओलम में ता तकली आ गई, और ता तकली में ही पेट कीरा रा उड़ा दिया, तो उसी ता को ही हम त्र कहते हैं। त्र आधा रा लगा दिया तो वो त्र हो गई, तो हम एक ही रा को गिनेंगे, एक ही ता को गिनेंगे। जय इस प्रकार से आ से लेकर ज्ञान तक, कितने वर्ण बनाए, होती है कविताइयां, इन्हीं स्वर व्यंजनों से गायक लोग कविताएं करते हैं। गागा देव बनाए हो भैया, गागा देव बनाए हो भैया, गागा देव बनाए। शब्द शब्द लोहे का चना है, दिग्गज करते यो रचना है, स्वर सरगम का पधरा है, और इसी में से सरगम की भी उत्पत्ति होती
होती है। आखिर इस कोलम को रचने वाला कौन व्यक्ति था, कौन वो महापुरुष था जिसने शंकर जी के 14 सूत्रों से हिंदी की वर्णमाला बनाई और इन्हीं हिंदी के शब्दों से सारे वेद पुराण उपनिषद सभी पढ़े जाते हैं। इसका रचनाकार कौन है? दिग्गज करते क्यों रचना है, शब्द शब्द लोहे का चना है, शब्द शब्द अधरा है, शुभ शुद्धम का पधरा है, शब्दों की वसुंधरा चलते हैं। एक गीत हुआ हमारा और एक कटफीस। और राजू भाई, अगर आप ऐसा ही करते रहे तो ये गुरु कीर्तन को वहां ले जाएंगे, यहाँ पर एक भी पब्लिक देखने को नहीं मिलेगी। बिल्कुल। इसलिए आप हाँ, हमने सब कर जैसा व्यवहार आएगा वैसा व्यवहार वापस करना पड़ेगा। अब आप देखो जमाओ पब्लिक को कैसे लाओगे। चलते हैं एक बढ़िया कटफिश की तरफ। हनुमान जी और गणेश भगवान का सत्संग हो गया, गणेश और हनुमान जी का। तो गणेश जी हनुमान जी से कहने लगे, ए हनुमान, फिल्मी दुनिया वालों ने कहा है, क्या बात है? तेरे प्यार में मैं मर जावा। पीछे
घटने नहीं चाहिए, बढ़ा के दिखाना। कुछ फर्क है तुमरा हमारा, हमरे एक बाप एक अम्मा, तुम्हारे तीन बाप एक अम्मा। तेरी पूछ पीछे है मेरी पूछ तेरे हनुमान। तुम अपनी पूछ बनाए दो पहले, हम बाद में बनाएंगे। अरे मैं ना बनाए दो, अपनी पूछे तुम ही बना दे। गणेश जी हनुमान जी से कह रहे हैं, शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन। अंजनी माँ है, शंकर के अवतार हो, वरदान हो, 11वां रुद्र से अवतारी हो, और पवन पुत्र, पवन के वरदान हो। केसरी के लिए अंजनी ब्याही थी, इसलिए शंकर के 11वां रुद्र, पवन के वरदान। और केसरी तुम्हारे खानदानी पिता है, लेकिन उनसे पैदा नहीं हो। इसलिए जब राम की कथा होती है, चाहे श्याम की कथा हो, कथा किसी की भी हो, लेकिन सबसे पहले पूजा तो मेरी ही होती है। सबसे पहले गणेश पूजन होता है, तब आगे का कार्यक्रम बढ़ता है। आगे तेरी पूछ पीछे है मेरी पूछ सुन ले को रसिया, और राम लखन सीता मन बसिया। जब राम लखन सीता के मन के बसिया हो, तो फिर तुम्हारे राम की रामायण के अखंड पाठ में भी तुम्हारा पूजन पहले क्यों नहीं? राम की कथा में भी गणेश का पूजन पहले है। इसलिए गणेश जी कह रहे हैं, तेरी पूछ पीछे है मेरी पूछ हुआ है। नारद जी, ये 100 रुपये नारद जी नंदपुर वालों की ओर से हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ। भाई हमारी मेहनत वसूल है। चाहूंगा राजू भाई ऐसे ही गर्मा गर्म सौदा लेकर के आए, और इन चीजों में उलझोगे तो गुरुजी तो ऐसी जाल फैलावत हैं कि पब्लिक जल्दी जल्दी भागे और पेमेंट हो, हम लोग यहाँ से निकले। इस कार्यक्रम को बढ़िया तरीका से बनाना है, जितने गुब्बारे लगे ऐसे ही चार चांद तुम्हारे गीत में लगते चले जाएं, तो आज का कार्यक्रम सफल है। और भाई जैसा उधर से आएगा वैसा मुझे भी देना पड़ेगा, जवाब तो देना ही है। बिल्कुल। तो खा में खा रात काली हो जाएगी। और इस बच्चे का ध्यान रखना। आपका छुट्टिया बहुत बहुत धन्यवाद। 50 रुपया दोनों पार्टियों में, दोनों कलाकार हारे और तू जीता। बिल्कुल।